Hello, 8th standard. Welcome to English class. Today we are going to do Unit 5, the Tiger's Claws. Tiger's ke panje, the tiger's claw. Jo tiger tha uska panja. Theek hai? Claw. Let's see. Bada daravni wali story lag rahi hai. Lekin before that, let us just first finish activity one. And in activity one, what we have to do, we have to imagine the following situations, write down what you would do, share your points with your teacher and classmates. Okay, now let us see what is the first situation. Now the first situation, oh my God. The first situation is you are sitting in the garden on a bench watching the children playing. You look up and this is what you see, dot, dot, dot. What do you see? You can see in the picture. You look up and what do you see? You see a snake. Now, what would you do? You have to share your points. You have to share your experience. Now, the second situation is you are bending and looking under the bed, helping your grandfather find his sandals. Aapke grandfather ke sandals, shoes, slippers, right? Wo bed ke niche hai, and you are bending and looking under the bed, helping your grandfather find his sandals. This is what jumps over your hand. What jumps? This is what? What is that? A mouse. A chuha. Aapke haath par. Ekdam jump karke aa jata hai. To aap kya karoge? What would you do? E. The third situation is very creepy. You're washing your hands and suddenly a large number of cockroaches a large number of cockroaches come out of the drain. है ना वो सिंक होता है ना किचन का, right? और वो ड्रेन पाइप में से वो अंदर से जो है कुछ cockroaches बाहर आ गए, and you're just busy washing your hands and suddenly you see large number of cockroaches, right? तो क्या करोगे? हाँ, fourth one is very scary. You are alone at home. अच्छी बात है. Alone कभी हमें अच्छा लगता है. Alone, हाँ, मम्मी पापा नहीं है. आज पूरा दिन टीवी देखेंगे, मोबाइल से खेलेंगे, गेम खेलेंगे, है ना? But क्या होता है? Situation आ गई. You are alone at home. You hear the door creak and see him. Him मतलब इधर कौन है? Just look at the picture. एक चोर आ गया है. ठीक है, आप अकेले हो घर पर, एंड सडनली यू हियर कि डोर ओपन हुआ, डोर की आवाज आई, क्रीक करने की आवाज, डोर ओपन हुआ, और आप क्या देखते हो? बाहर एक चोर, राइट? तो व्हाट वुड यू डू? यू आर अलोन एट होम. ठीक है ना? तो ये सारी सिचुएशंस आपको आपको इमेजिन करनी है, एंड यू हैव टू राइट योर एक्सपीरियंस. ठीक है, नाउ ऐसे ही जैसे ये सब आपको एनकाउंटर हुआ ना, ये सब वैसे ही स्टोरी जो है, ये द टाइगर्स क्लॉ, ये भी कुछ ऐसी ही स्टोरी है, राइट? मैं सस्पेंस नहीं ओपन कर रही हूं. लेट अस रीड एक्टिविटी टू, द टाइगर्स क्लॉ पार्ट वन. अब द नरेटर सेइंग, I opened my eyes and saw at the door a tiger pushing himself in. It was a muddled moment for me, not being sure whether the dream was continuing or whether I was awake. I at first thought it was my friend, the station master, who was coming in. But my dream had fully prepared my mind. I saw the thing clearly against the starlit sky, tail wagging,
growling, and above all, his terrible eyes gleaming through the dark. अब यहाँ पर narrator बोल रहा है that as he opened his eyes, और वो देखता है कि सामने का जो दरवाजा है, right? ये जो narrator है, वो शायद वो station पे जो room होता है या station house होता है या station room होता है ना, वहाँ पर वो शायद सो रहा था, है ना? और as soon as he opens his eyes, और वो देखता है कि डोर पे ही सीज दैट अ टाइगर इज पुशिंग हिमसेल्फ इन. मतलब रूम के अंदर कौन आने की कोशिश कर रहा है? टाइगर. एक टाइगर जो है वो रूम के अंदर आने की कोशिश कर रहा है और वो डोर ओपन कर रहा है. इट वॉज अ मडल्ड मोमेंट फॉर मी. मडल्ड मतलब एक कंफ्यूजिंग मोमेंट था, राइट? कि नॉट बींग श्योर वेदर द ड्रीम वॉज कॉन्टिन्यूइंग और वेदर आई वॉज अवेक. वो कन्फ्यूजिंग मोमेंट क्यों था? उसे लग रहा था कि एम आई ड्रीमिंग, मैं सपना तो नहीं देख रहा हूँ, या सच्ची में ये टाइगर है और टाइगर जो है अंदर रूम के अंदर आने की कोशिश कर रहा है. आई हैड फर्स्ट थॉट दैट इट वॉज माई फ्रेंड द स्टेशन मास्टर हु वॉज कमिंग इन. पहले तो उसको लगता है कि शायद वो स्टेशन मास्टर जो उसका फ्रेंड है वो शायद अंदर आ रहा है, बट वो सडनली रियलाइज करता है कि नहीं, ये मेरा ड्रीम नहीं है. और ही प्रिपेयर्स हिज माइंड कि नहीं, कुछ तो है, स्टेशन मास्टर नहीं है. आई सॉ द थिंग क्लियरली अगेंस्ट द स्टारलिट स्काई. और वो जो स्टारलिट स्काई की मतलब द लाइट ऑफ द स्टार्स जो शाइन कर रही थी और उसकी जो लाइट आ रही थी, राइट, तो उससे उसको रियलाइज होता है, उससे उसको क्लियरली दिखाई देता है कि ये स्टेशन मास्टर तो नहीं है, इट इज समथिंग जिसको टेल है. और वो टेल को क्या कर रहा है? वैग करता हुआ आ रहा है. वैगिंग, वैगिंग यानी मूविंग हिज टेल. ग्राउलिंग यानी घुर्राते हुए आ रहा है, मेकिंग दैट नॉइज. टाइगर की आवाज कैसी होती है? एंड अबव ऑल हिज टेरिबल आईज ग्लीमिंग थ्रू द डार्क. और उसकी जो आईज है, राइट, हिज ग्लीमिंग, ग्लीमिंग का मतलब होता है शाइनिंग, ठीक है? अब वो जो शाइनिंग उसकी जो आईज थी, जो वो डार्कनेस में थोड़ी शाइन कर रही थी. आई अंडरस्टूड द फर्टिलाइजर कंपनी वुड हैव टू मैनेज विदाउट माय लेक्चर्स फ्रॉम द फॉलोइंग डे. अब आप इमेजिन कर सकते हो, आप रूम में अकेले हो और टाइगर जो है वो दरवाजा खोलकर, दरवाजे को पुश कर जो है वो अंदर आने की कोशिश करता है, तो आप क्या सोचोगे? पहली चीज, आई एम डेड टुडे, टुडे इज माई लास्ट डे ऑन अर्थ, है ना? तो वो भी यही सोचता है कि टुडे आई एम गॉन, राइट, आई एम गोइंग टू डाई टुडे. एंड द फर्टिलाइजर कंपनी जहाँ पर मैं काम करता हूँ, अब उनको मेरे बिना जो है चलाना पड़ेगा, क्योंकि अब आई एम गोइंग टू डाई टुडे. टाइगर अगर आ जाएगा अंदर तो टाइगर इज गोइंग टू स्पेयर यू अ व्हाट? नो ना, है ना? तो सोचता है कि अब फर्टिलाइजर कंपनी जो है उसको मेरे बिना जो है काम करवाना पड़ेगा. क्यों? क्योंकि टुडे इज गोइंग टू बी माय लास्ट डे. द टाइगर हिमसेल्फ वाज रादर स्टार्टल्ड बाय द नॉइज ऑफ द चेयर एंड स्टूड हेजिटेटिंग. ही सॉ मी क्वाइट क्लियरली इन माय कॉर्नर एंड ही सीम्ड टू बी टेलिंग हिमसेल्फ. अब इधर नरेटर ने क्या किया, अपने आप को जो है एक कॉर्नर में ले गया, ठीक है? अब ये कॉर्नर में तो ले गया और उसने जो है अपने सामने वो जो चेयर पड़ी थी वो चेयर को भी अपने पास में पुल कर रहा था. अब जब वो चेयर को वो पुल करके अपने पास लेकर जा रहा था, जस्ट लाइक मेकिंग अ शील्ड, यू नो, अपने सामने अगर वो चेयर को रख देवे तो थोड़ा वो शील्ड बना रहा था अपने लिए, है ना? तो वो जो आवाज आ रही थी, ये जो चेयर की जो आवाज आ रही थी, तो उससे उसको रियलाइज होता है, नरेटर को रियलाइज होता है कि टाइगर को वो चेयर की आवाज जो है ना वो कुछ अच्छी नहीं लग रही है, और उस आवाज से टाइगर भी थोड़ा आगे आने से हेजिटेट कर रहा है, राइट? द टाइगर वॉज ऑल्सो हेजिटेटिंग टू कम क्लोजर टू द नरेटर. वाई? बिकॉज ऑफ द जो नॉइज आ रही थी, जो चेयर की जो नॉइज आ रही थी, वो पुल कर रहा था अपने पास, तो आवाज थी जो चेयर की, मूवमेंट के चेयर की, तो उससे वो टाइगर भी जो है हेजिटेट कर रहा था, और वो उसको देख रहा था कि वो कॉर्नर में
ही इज गोइंग, मतलब ही सॉ मी क्वाइट क्लियरली इन माई कॉर्नर, और टाइगर ने देखा कि भाई वो कॉर्नर में बैठा है. एंड ही सीम टू बी टेलिंग हिमसेल्फ, माई डिनर इज देयर रेडी, बट लेट मी फर्स्ट नो वॉट इज दिस क्लैटरिंग नॉइस इज अबाउट. और ऐसा लग रहा था कि टाइगर जो है वो देख रहा है कि भाई ये नरेटर जो है वो कॉर्नर में बैठा है, और टाइगर अपने आप को बोल रहा है कि यस आज मेरा डिनर रेडी है. डिनर कौन? नरेटर, है ना, अभी उस पर अटैक करेगा वो, ठीक है. तो आज मेरा डिनर रेडी है, लेकिन उससे पहले ये क्लैटरिंग की आवाज़ किस चीज़ की है? क्योंकि वो क्लैटरिंग की आवाज़ जो थी वो टाइगर को अनफेमिलियर लग रही थी, ऐसी आवाज़ उन्होंने सुनी नहीं थी. ऑब्वियसली ना, जंगल में थोड़ी कोई फर्नीचर की आवाज़ सुनाई देती है ना. तो वो जो साउंड था क्लैटरिंग ऑफ द चेयर, ठीक है, दैट वॉज वेरी अनफेमिलियर टू द टाइगर. तो उस नॉइज से वो थोड़ा हेजिटेट हो रहा था. तो शायद टाइगर भी सोच रहा था कि पहले देखा जाए कि ये नॉइज किस चीज की है. समहाउ वाइल्ड एनिमल्स आर लेस अफ्रेड ऑफ बींग देन दे आर ऑफ पीसेज ऑफ फर्नीचर लाइक चेयर्स एंड टेबल्स. जैसे अभी मैंने बताया, वाइल्ड एनिमल्स जो होते हैं वो ह्यूमन बींग से इतने डरते नहीं हैं जितने वो फर्नीचर लाइक चेयर्स और टेबल्स से. ऑब्वियसली बिकॉज वो साउंड उनके लिए फेमिलियर नहीं है, राइट. सो दे आर ऑल्सो अवेयर कि जो मतलब एनिमल्स को भी बहुत अच्छा सा, दे आर वेरी इंटेलिजेंट, यू नो, दे कैन मेक आउट कि ये वाला जो साउंड आ रहा है ये हमारा डेंजर का साउंड है, कि हम यहाँ पर सेफ है, यू नो, वो लोग दे कैन मेक आउट. तो दीज वाइल्ड एनिमल्स, जब उनको भी ये चेयर्स और टेबल्स फर्नीचर जो है इससे वो फेमिलियर नहीं है, तो ये टाइगर को भी जब ऐसा एकदम डिफरेंट अनफेमिलियर साउंड वो सुनता है तो वो थोड़ा हेजिटेट करता है और वो सोचता है कि ये साउंड किस चीज़ का है. आई हैव सीन सर्कस मैन मैनेजिंग अ होल मिनीगर विथ नथिंग मोर देन अ चेयर. अब यहाँ पर नरेटर को सर्कस का जो मैन है ना, जो सारे वाइल्ड एनिमल्स को मैनेज करता है, है ना, वो उसको याद आता है, राइट. मैनेजर यहाँ पर मतलब द ग्रुप ऑफ वाइल्ड एनिमल्स, ठीक है. अब यहाँ पर नरेटर को ये याद आता है कि कैसे सर्कस में एक अकेला जो आदमी है, राइट, वो किस तरह ये सारे वाइल्ड एनिमल्स को मैनेज करता है जस्ट विद द चेयर. नो, चेयर से वो लोग मैनेज करते हैं या, राइट, अगर देखा हो. गॉड गिव्स अस सच रिकलेक्शंस इन ऑर्डर टू सेव अस एट क्रिटिकल मोमेंट्स. अब यहाँ पर ही इज थैंकिंग गॉड फॉर गिविंग हिम दिस आइडिया तो नहीं बोलेंगे, याद दिलवाने के लिए, वो मेमोरीज लाने के लिए. एंड गॉड इज ग्रेट, नरेटर ही वांट्स टू से दैट गॉड इज वेरी ग्रेट, राइट. क्यों? क्योंकि ऐसे क्रिटिकल मोमेंट्स पे, ऐसी सिचुएशंस पे, राइट, अब इमेजिन करो आपके सामने जो है टाइगर खड़ा हो, राइट, अब उस समय हमारी सिचुएशन कैसी होगी. एंड एट दैट टाइम ही इज रिमेम्बरिंग कि सर्कस में उसने देखा था कि वो पूरे इतने सारे वाइल्ड एनिमल्स को वो सर्कस मैन जो है वो कैसे कंट्रोल करता है, वो एक चेयर से कंट्रोल करता है, उसने कोई एक सर्कस में देखा होगा और उसको रिकलेक्ट होता है, उसको याद आता है. एंड एज द टाइगर स्टूड ऑब्जर्विंग मी एंड वॉचिंग द चेयर, आई पुट आउट माई हैंड्स एंड विथ डेस्परेट स्ट्रेंथ ड्रू द टेबल टूवर्ड्स मी. अब गुड, मतलब नरेटर इज वेरी ब्रेव एक्चुअली ओवर हियर. तो वो देखता है कि यू नो टाइगर इज स्टेयरिंग एट हिम, टाइगर वॉज ऑब्जर्विंग हिम एंड ही इज ऑल्सो लुकिंग एट द टाइगर. लेकिन उस समय साइमल्टेनियसली ये नरेटर क्या करता है, अपने हाथों से, राइट, जो वहां पर एक टेबल पड़ा था वो अपनी तरफ पुल करता है, यानी जो टेबल पड़ा था वो भी अपनी तरफ जो है खींच लेता है. एंड ऑल्सो द स्टूल, वहां पर एक स्टूल पड़ा था वो भी खींच लेता है. अब वाई इज ही पुलिंग ऑल दीज यू नो फर्नीचर टूवर्ड्स हिम, वाई, मतलब चेयर अपनी तरफ खींच ली, टेबल और स्टूल, क्यों? क्योंकि वो अपनी तरफ एक शील्ड बनाना चाह रहा था कि इफ दिस टाइगर अटैक्स तो ये शील्ड की तरह काम आ जाए मुझे ये सारे फर्नीचर.
I sat with my back at the corner, the table wedged in nicely with the corner. I sat under it and the stool walled up another side. अब नरेटर कैसे बैठा? एक कॉर्नर में बैठ गया, ठीक है, और एक कॉर्नर मतलब पीछे उनकी पीठ पर, पीठ के पीछे दीवार थी, है ना, और टेबल जो उन्होंने खींच लिया था ना अपनी तरफ, वो टेबल जो है उसके नीचे बैठ गया. क्या कर दिया? टेबल जो है टेबल के नीचे, ही सैट डाउन अंडर इट. और जो स्टूल जो था वो आगे की तरफ रख दिया, यानी ऊपर टेबल अगर आ गया तो टेबल का जो वो पूरा फ्लैट पोर्शन है उससे उनका सर बच जाएगा, पीछे जो है वॉल की दीवार है, आगे जो है स्टूल रख दिया, राइट. व्हाइल्ड आई ड्रैग्ड द टेबल डाउन, अ लॉट ऑफ थिंग्स फेल ऑफ इट, अ टेबल लैम्प, अ लॉन्ग नाइफ एंड पिंस. अब जब उन्होंने टेबल को अपनी तरफ ड्रैग किया, अपनी तरफ पुल किया, तो टेबल के ऊपर बहुत सारी चीजें पड़ी थी, जैसे टेबल लैम्प पड़ा था, एक लॉन्ग नाइफ पड़ा था, पिंस पड़ी थी, वो सब गिर गई. फ्रॉम माई शेल्टर आई पीप्ड एट द टाइगर हु वॉज ऑल्सो वॉचिंग मी विथ इंटरेस्ट. अब जब ये सारी चीजें कर रहा था और अपने आप को मैनेज करने की कोशिश कर रहा था, फिर वो पीप करता है, क्योंकि ही वॉज अंडर द टेबल, है ना. अब वो टेबल के अंदर से वो पीप करता है, देखता है कि टाइगर भी जो है उसकी तरफ देख रहा है, और बड़े इंटरेस्टिंगली टाइगर शायद उसकी तरफ देख रहा था और सोच रहा था, कर ले बेटा अपने आप को शेल्टर, जिस तरह करना है कर ले, राइट, मैं तो खाने वाला हूँ आज तुझे. Evidently, he didn't like his meal to be so completely shut out of sight. अब वो टाइगर ऐसा तो सोचता है क्योंकि वो टाइगर है भाई, लेकिन फिर वो टाइगर ऐसा भी सोचता है, उसको अच्छा नहीं लग रहा था कि उसकी मील किसकी, टाइगर की मील. टाइगर की मील क्या थी? टाइगर का फूड क्या था? क्या था? नरेटर, है ना. वो अपने आप को इतनी कॉशियसली, इतने ध्यान से क्या कर रहा था? चारों तरफ से जो है पैक कर रहा था. सो ही कॉशियसली एडवांस्ड अ स्टेप और टू, मेकिंग अ सॉर्ट ऑफ रंबलिंग नॉइज इन हिज थ्रोट विच सीम टू शेक अप द लिटिल स्टेशन हाउस. और बहुत ध्यान से टाइगर भी जो है एक दो स्टेप आगे आया, और जब वो आगे आ रहा था, देन ही वॉज मेकिंग दैट रंबलिंग नॉइज इन हिज थ्रोट. आवाज आती है ना, ऐसी आवाज करता हुआ, राइट, वो आगे आ रहा था, और जिस तरह वो रंबल कर रहा था, मतलब वो जो स्टेशन हाउस था, ऐसे लग रहा था कि वो भी थोड़ा हिल रहा है. माई एंड वॉज नियरिंग, आई रियली पिटीड द वुमेन हूज लॉट इट वॉज टू हैव बिकम माई वाइफ. अब यहाँ पर वो नरेटर जो देखता है कि अब भाई मेरा एंड आ गया, I am going to die today. Today is my doomsday. Doomsday क्या होता है? Last day on earth, right? Tiger मेरे सामने आ रहा है. And he was remembering कि उसकी wife, he was pitying that woman, right? I held up the chair like a shield and flourished it, and the tiger hesitated and fell back a step or two. अब उसने वो जो chair पहले भी नहीं, chair लेके बैठा था वो, उसने चेयर जो है स्टूल के भी आगे कर दी, और जो एक शील्ड की तरह जो है चेयर भी रख दी, और टाइगर भी थोड़ा सा हेजिटेट हुआ, फिर थोड़ा पीछे गया एक दो स्टेप. नाउ वंस अगेन वी स्पेंड सम टाइम वॉचिंग फॉर ईच अदर्स मूवमेंट. और फिर वापस शायद दोनों जने, दोनों कौन, टाइगर और नरेटर, वो एक दूसरे का मूवमेंट जो है वो वॉच कर रहे थे. नरेटर ये देख रहा था कि टाइगर कब जो है मेरे सामने आकर मेरे ऊपर अटैक करने वाला है, और टाइगर ये देख रहा था कि ये जो मेरा खाना है, मेरा डिनर है, राइट, ये जो मेरा प्रे है, PREY प्रे मील जो है, वो क्या मोमेंट अभी ले रही है. आई हेल्ड माई ब्रेथ एंड वेटेड. अब यहाँ पर नरेटर ने अपनी सांसें रोक कर और वेट करने लगा. The tiger stood there fiercely waving its tail, which sometimes struck the side walls and sent forth a thud. अब टाइगर वहां पर बहुत फियर्सली अपनी जो है
टेल जो है वो वेव करता हुआ, अपनी टेल हिलाता हुआ, विच समटाइम्स स्ट्रक द साइड वॉल्स, और वो जैसे जो साइड में जो वॉल्स थी ना राइट, उसको जब वो टेल टच कर रही थी तो ऐसे थर्ड थर्ड ऐसे आवाज आ रही थी. ही सडनली क्राउच डाउन विदाउट टेकिंग हिज आईज ऑफ मी, और टाइगर धीरे से बैठ गया अपनी जगह पर, लेकिन पूरा बैठा भी नहीं, लेकिन जैसे जैसे थोड़ा झुक रहा हो, लेकिन आंखें जो है वो तो नरेटर के ऊपर ही थी, शिकार के ऊपर, नरेटर के ऊपर. एंड स्क्रैच द फ्लोर विथ हिज क्लॉज, और अब इमेजिन करो क्या कर रहा है टाइगर, वो जो क्लॉज हैं उसके जो पंजे हैं उससे वो जो फ्लोर है जो जमीन है उसको स्क्रैच कर रहा है. अब हम मतलब ये क्या हो गया, क्या पोजीशन ले रहा है टाइगर, अटैक करने की पोजीशन है ना, थोड़ा सा झुका और वो क्लॉज को जो है जमीन पर स्क्रैच करता हुआ वो अटैक करने वाला है. अब क्लॉज को जिस तरह वो स्क्रैच कर रहा था, ऐसा लग रहा था कि वो अपने जो क्लॉज पे जो नेल्स है उसको शायद शार्पन कर रहा है. यू नो हम अगर वो जो बुचर होता है ना, अगर वो मीट ऑफ द फ्लैश अगर कट करता है, फ्लैश ऑफ द एनिमल वो कट करता है तो क्या करता है, पहले वो नाइफ को शार्पन करता है. तो शायद टाइगर भी ऐसा ही कुछ कर रहा था, शायद वो अपने नेल्स को शार्पन कर रहा था ताकि वो अपने शिकार को जोर से अटैक कर पाए और एक ही झटके में झड़ैक, राइट. ही इज शार्पनिंग देम फॉर मी, आई टोल्ड माई सेल्फ. द लिटिल शैक हैड ऑलरेडी अक्वायर्ड द स्मेल ऑफ अ ज़ू, इट मेड मी सिक. द टाइगर केप्ट स्क्रैचिंग द फ्लोर विथ हिज फोर पॉज. इट वॉज द मोस्ट हाइडियस साउंड यू कुड थिंक ऑफ. अब यहाँ पर नरेटर बोल रहा है, ओ माई गॉड, ये जो शार्पन कर रहा है नेल्स को क्लॉज, राइट, और ये जो स्क्रैच करके फ्लोर पे, मतलब क्लॉज से जो वो फ्लोर स्क्रैच कर रहा है अपने नेल्स को, जो स्क्रैच कर रहा है और शार्पन कर रहा है अपने नेल्स को, वो मेरे लिए ही शार्पन कर रहा है. अब इसी वो यू नो जो शार्प नेल से वो मुझे आकर टेयर कर देने वाला है एकदम, यू नो ही इज गोइंग टू लिटरली किल मी. और फिर मतलब नरेटर को ऑलरेडी, मतलब जैसे वो टाइगर अंदर रूम में था तो उसको ऑलरेडी एक स्मेल आ रही थी जू की, उसे ये पता चल गया कि ये टाइगर है ना जू में से ही कहीं से भाग कर आया है, और वो स्मेल से ऑलरेडी वो नरेटर को ऐसा सिकनिंग फील हो रहा था. ही वॉज नॉट लाइकिंग दैट स्ट्रॉन्ग स्मेल, राइट. द टाइगर केप स्क्रैचिंग द फ्लोर विथ हिज फोर पॉज, और टाइगर तो बस मजे से अपने जो है पॉज जो थे, राइट, और उससे जो है स्क्रैच कर रहा है फ्लोर को, राइट, अपने पंजे को, और जो है अपने जो क्लॉज जो है उसके नेल्स जो है उसको शार्पन कर रहा है. इट वॉज द मोस्ट हेडियस साउंड यू कुड थिंक ऑफ, और वो जो साउंड निकल रहा था ना क्लॉज का, नाखूनों का जो साउंड निकल रहा था, इट वॉज हॉरिबल, मतलब इट वॉज एज इफ कि भाई डर लग रहा था कि ये क्या हो रहा है. आप कंटिन्यू करते हैं, ये कंटिन्यू है एक्टिविटी 5 में पार्ट 2 में, देखते हैं आगे क्या होता है. ऑल ऑफ अ सडन ही स्प्रैंग अप एंड फ्लंग हिज एंटायर वेट ऑन दिस लॉट ऑफ फर्नीचर. और आप सडनली क्या होता है, एकदम टाइगर ने जो है क्या किया, जोर से जंप मारा, राइट, और कहाँ पर आकर लैंड हो गया, वो पूरा फर्नीचर, मतलब लिटरली फ्लंग इज एंटायर वेट. टाइगर का वेट यानी आप जानते हो ना कैसा होगा, राइट, पूरा उसका जो वेट जो है वो पूरा फर्नीचर पे आ गया. इतना सारा फर्नीचर लेके जो नरेटर बैठा था, स्टूल और टेबल और चेयर, ऐसे पूरा वेट जो है पूरा उसके फर्नीचर पे आ गया. आई थॉट इट विल बी रिड्यूस टू मैच वुड, और नरेटर सोचता है जब वो टाइगर फ्लंग होकर एकदम जंप मारकर जो है फर्नीचर पे आ रहा होता है, तब तक नरेटर सोचता है आज तो मैं गया, ये पूरा फर्नीचर जो है ना, ये पूरा फर्नीचर एक मैचस्टिक की तरह उड़ जाने वाला है
और मैं जाऊंगा, आई एम गॉन टूडे, बट फॉर्चुनेटली योर रेलवेज हैव अ लॉट ऑफ फॉरसाइट एंड चूज द हैवीएस्ट टिम्बर फॉर देयर फर्नीचर. लाइक हार्श, थैंक गॉड. और ऐसा लग रहा था कि रेलवे स्टेशन का जो फर्नीचर होता है ना, वो बहुत ही हैवीएस्ट टिम्बर का, बहुत ही स्ट्रॉन्ग और अच्छी स्टर्डी वुड का बना हुआ होता है. शायद रेलवेज वालों को है ना बहुत दूरदर्शी है, फॉरसाइटेड है, उन्हें पता चल जाती है कि ऐसी कोई सिचुएशन है तो फर्नीचर भाई अच्छा स्ट्रॉन्ग वाला बनाऊं कि किसी को प्रॉब्लम ना हो. दैट सेव्ड मी. अब ये जो फर्नीचर जो चारों तरफ उसने शील्ड की तरह बना रखा था, उसके कारण नरेटर जो है वो सेव हो गया. कैसे बच गया? कैसे? क्योंकि जब वो टाइगर फ्लंग होकर आया उसके ऊपर, तो वो सीधा आकर कहां पर लैंड हो गया? द टाइगर कुड डू नथिंग मोर देन पर्च हिमसेल्फ ऑन द रूफ ऑफ द टेबल एंड हैंग डाउन हिज पॉज. अब ज्यादा से ज्यादा वो कहां आकर लैंड हो गया? एकदम वो जो टेबल, नरेटर कहां था? टेबल के नीचे था ना, है ना? तो एकदम वो टेबल के ऊपर टाइगर आकर बैठ गया और उसके जो पॉज जो थे, उसके जो पंजे थे, वो ऐसे नहीं लटक रहे हैं इतने पंजे, और पंजों के ऊपर वो जो क्लॉज, उसके नाखून, वो लटक रहे थे नीचे, वो जो किनारे होते हैं ना टेबल के, उससे. और उसके टेबल के नीचे बैठा हुआ बेचारा नरेटर वो देख रहा था. ही ट्राई टू स्ट्राइक मी डाउन बट आई पैड विथ चेयर एंड स्टूल. अब वो जो नरेटर जो है, जो टाइगर जो था, वो उसको नरेटर को स्ट्राइक कर रहा है, यानी अटैक करने की उसको कोशिश कर रहा था. लेकिन नरेटर ने क्या किया हुआ था? अपने आप को जो है उसने प्रोटेक्ट किया हुआ था विथ ऑल द विथ द चेयर एंड अ स्टूल. द टेबल रॉक्ड अंडर हिम. आई फेल्ट स्मूदर. आई कुड फील हिज ब्रेथ ऑन मी. अभी टेबल पर तो बैठ गया था, लेकिन वो टेबल जो है वो मूव कर रहा था. रॉक्ड यानी मूव, राइट? ऊपर नीचे, आगे पीछे, आगे पीछे, बैकवर्ड फॉरवर्ड, राइट? आगे पीछे मूव कर रहा था. आई फेल स्मूदर्ड. स्मूदर्ड मतलब अब नरेटर को डर लगने लगा. ही स्टार्टेड फीलिंग सफोकेटेड एंड ही कुड फील, आई कुड फील हिज ब्रेथ ऑन मी. अब ऑब्वियसली है, इमेजिन करो हम टेबल के नीचे और टेबल के ऊपर टाइगर, राइट? अब वो नरेटर को वो टाइगर की ब्रेथ भी ऐसे मानो सुनाई दे रही हो. ही कुड, उसकी सांसें उसको सुनाई दे रही थी. मैं नरेटर की जगह होती तो आई वुड हैव डाइड. ही सैट कंप्लीटली कवरिंग द टॉप एंड वेंट ऑन शूटिंग हिज पॉज इन माई डायरेक्शन. अब टाइगर ने मस्त अपनी जगह बना दी ऊपर टेबल के ऊपर, और अपने पॉज से, अपने पंजों से जो है वो अलग अलग डायरेक्शन से नीचे स्ट्राइक कर रहा था, सो एज टू अटैक द नरेटर. ही वुड हैव स्कूप्ड पोर्शंस आउट ऑफ मी फॉर हिज यूज. अब वो जिस तरह पॉज को, अपने पॉज को जो है इधर उधर स्ट्राइक कर रहा था, ताकि मतलब यू नो नरेटर हाथ में आ जाए. जैसे नहीं अपन आइसक्रीम स्कूप्ड पोर्शंस, यानी इसका मतलब नहीं, जैसे हम आइसक्रीम का अगर बॉक्स लेकर आते हैं और वो आइसक्रीम का जो स्पून होता है, तो उससे हम क्या करते हैं, आइसक्रीम निकालते हैं, है ना? तो उसी तरह ही जस्ट लाइक ये ऐसे लग रहा था कि टाइगर अपने पॉज को इधर उधर स्ट्राइक इसीलिए कर रहा था कि कुछ पोशन कहीं से भी वो नरेटर हाथ में आ जाए. बट फॉर्चुनेटली आई सैट राइट इन द कॉर्नर अ हेयर्स ब्रेथ आउट ऑफ हिज रीच ऑन एनी साइड. अब नरेटर भी स्मार्ट बोलो या उसका गुड डे बोलो, बहुत लकी डे था शायद उसके लिए. फॉर्चुनेटली वो नरेटर भी जो था एकदम कॉर्नर में बैठा हुआ था, है ना? शायद वो मतलब है ना आउट ऑफ हिज रीच. कितना आउट ऑफ रीच था? खाली बाल जितना, यू नो जस्ट अ हेयर्स ब्रेथ, राइट? इतना ही उससे दूरी पर था. ही मेड विस्कस साउंड एंड रिगल्ड ओवर माय हेड. He could have knocked the chair to one side and dragged me out if he had come down, but somehow the sight of the chair seemed to worry him for a time. अब वो जो साउंड, मतलब उसका, अब इमेजिन करो कि वो जो
टाइगर की जो आवाज थी, राइट, एक तो उसकी आवाजें, और फिर वो जो है ही वॉज रिगलिंग, मतलब इधर उधर मूव कर रहा था ओवर हिज हेड, क्योंकि वो तो टेबल पे बैठा हुआ था. और अगर वो चाहता, मतलब ऐसा लग रहा था कि अगर टाइगर चाहता तो सीधा चेयर को एक साइड फेंकता, मतलब नॉक करता, चेयर को गिराता और नरेटर को वो नीचे टेबल के नीचे से ड्रैग करके बाहर भी निकाल सकता था. बट वो जो चेयर की नॉइज, चेयर की जो आवाज थी, है ना, फ्रॉम बिगनिंग वो चेयर की आवाज उसको अनफेमिलियर साउंड जो था चेयर का, उसको थोड़ा इरिटेट कर रहा था, राइट. तो शायद वो जो चेयर की जो नॉइज थी वो टाइगर को थोड़ा वरी कर रही थी. ही प्रिफर्ड टू बी आउट ऑफ इट्स रीच, और टाइगर शायद उस आवाज से अपने आप को बचा रहा था. दिस बैटल वेंट ऑन फॉर अ वाइल, आई कैन नॉट से हाउ लॉन्ग. टाइम हैड कम टू अ डेड स्टॉप इन माई वर्ल्ड. ही जम्प डाउन, वॉक्ड अबाउट द टेबल लुकिंग फॉर अ गैप. अब ये बहुत टाइम तक चला, राइट. नरेटर तो उसके हाथों में नहीं आ रहा था. अब दिस बैटल ऐसा लग रहा था कि काफी देर तक चलती जा रही थी ये बैटल. अब टाइगर जो है वो नीचे जंप भी मारा उसने, मतलब वो टेबल से नीचे उतर गया और वो टेबल के चारों तरफ, राइट, टेबल के तीनों तरफ अगर देखा जाए, जहां पर भी जगह थी टेबल के, वो घूम रहा था सो एज टू सी कि थोड़ी सी भी गैप हो ताकि वो गैप से नरेटर को अटैक कर सके. और नरेटर ने भी अपने आप को जो है बहुत अच्छी तरह से पैक कर दिया था. द टेबल लुकिंग फॉर अ गैप, आई रैटल द चेयर अ कपल ऑफ टाइम्स, बट वेरी सून इट लॉस्ट इट्स टेरर फ्रॉम हिम. और नरेटर को भी पता चल गया कि ये जो चेयर की आवाज से ये थोड़ा हेजिटेट करता है टाइगर. तो बीच बीच में नरेटर जो है वो चेयर से, चेयर को हिला रहा था, राइट, ताकि वो नॉइज आवे चेयर की, चेयर की वो रैटलिंग साउंड जो है वो निकले, तो वो टाइगर थोड़ा हेजिटेट हो जाए. लेकिन वो बार बार जब वो कर रहा था तो टाइगर का जो वो डर था रैटलिंग ऑफ द चेयर की जो आवाज आ रही थी, रैटल की जो आवाज आ रही थी, राइट, उसका जो टाइगर का टेरर जो था, जो टाइगर को डर लग रहा था उस आवाज से, अब उसको, टाइगर को डर खत्म हो गया, उसका वो चेयर की आवाज का डर खत्म हो गया. ही पैटेड द चेयर एंड फाउंड इट इन ऑफेंसिव, और ऐसा लग रहा था जैसे चेयर को उसने जो है देखा, टच करके देखा हो, और उसको लगता है कि अरे ये चेयर, ये तो मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, इट इज इन ऑफेंसिव, यानी मेरे लिए तो ये हार्मलेस है. इन ऑफेंसिव यानी हार्मलेस है. एट दिस डिस्कवरी ही ट्राइड टू हर्ल इट असाइड. अब जैसे ही उसको पता चला कि ये चेयर इज हार्मलेस फॉर मी, तो वो कोशिश करने लगा कि चेयर को हर्ल कर ले, यानी वो अपने, मतलब एक साइड उसको थ्रो कर देवे, राइट, अपने फोर्स से उसको थ्रो कर देवे. बट आई वॉज टू क्विक फॉर हिम. अब जैसा टाइगर बड़ा क्विक था, वैसे ही नरेटर भी बहुत क्विक था. अब जैसे ही टाइगर उस चेयर को एक साइड थ्रो करने की कोशिश कर रहा था, उतने में ही दिस नरेटर, हु वॉज ऑल्सो वेरी क्विक, आई स्विफ्टली ड्रू इट टूवर्ड्स मी एंड वेच्ड इट टाइटली इन टू द आर्क ऑफ द टेबल एंड द स्टूल प्रोटेक्टेड मी ऑन द अदर साइड. अब नरेटर ने क्या किया कि एकदम धीरे से उसने चेयर को अपनी तरफ खींचा और उसको टाइट पकड़ लिया, और जो टेबल का जो आर्क था उससे, मतलब यू नो जस्ट लाइक वो उसके साथ, मतलब आग से जो है उसने कवर कर दिया हो, सपोर्ट कर दिया हो, राइट. और दूसरी साइड तो स्टूल ऑलरेडी प्रोटेक्टेड था. आई वॉज मोर और लेस इन अ स्टॉकेट मेड ऑफ द लेग्स ऑफ फर्नीचर. अब ऐसा लग रहा था जैसे नरेटर ने अपने चारों तरफ एक स्ट्रॉन्ग वुडन फेंस बना दी हो. स्टॉकेट कैसे, मतलब चारों तरफ क्या बना दिया है, एक स्ट्रॉन्ग फेंस बना दी हो वुड की. वुड कैसे, हम क्यों, फर्नीचर,
फर्नीचर यानी क्या, वुड से उसने एक फेंस बना दी है ताकि वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाए. एंड स्टूल प्रोटेक्टेड मी ऑन द अदर साइड. आई वॉज मोर और लेस इन द स्टॉकेट मेड ऑफ द लेग्स ऑफ फर्नीचर. ही सैट अप ऑन हिज हॉन्चेस इन फ्रंट ऑफ मी वॉन्डरिंग हाउ बेस्ट टू गेट मी. अब वो टाइगर भी छोड़ने वाला थोड़ी था, है ना. अब टाइगर ने क्या किया, वो अपने हॉन्चेस पे, मतलब वो जो अच्छी तरह से एक प्रॉपर कंफर्टेबल पोजीशन ली, राइट. जैसे नहीं लोग बैठते, अपन कैसे ऐसे बैठ जाते हैं, राइट. और उस तरह, मतलब कहने का मतलब, टाइगर ने बहुत कंफर्टेबल पोजीशन में नरेटर के सामने आकर बैठ गया और सोच रहा था, वॉन्डर कर रहा था कि कैसे नरेटर के ऊपर अटैक किया जाए. नाउ द चेयर टेबल एंड स्टूल स्टूल हैड फॉर्म्ड अ सॉलिड ब्लॉक विथ मी. एट देयर हार्ट दे कुड विदस्टैंड ऑल हिज ट्रिक्स. अब तब तक तो ऐसा लग रहा था जैसे चेयर टेबल और स्टूल जो है वो भी, ये पूरा फर्नीचर जो था वो भी नरेटर के साथ है. एंड दे हैड फॉर्म्ड अ सॉलिड ब्लॉक. और उन्होंने भी ये ठान लिया था कि नहीं, आज तो नरेटर को बचाना है. और वो टाइगर की हर ट्रिक पर जो है, दे वर लाइक रेडी टू फेस हिज ट्रिक्स. ही स्क्रूटनाइज्ड माई अरेंजमेंट विद ग्रेट इंटरेस्ट स्पाइड अ गैप एंड थ्रस्ट हिज पॉ इन. अब ऐसा लग रहा था जैसे नरेटर ने बहुत प्रॉपरली, बहुत ध्यान से एग्जामिन किया. स्क्रूटनाइज मतलब टू सी वेरी प्रॉपरली, मतलब एग्जामिन करना, है ना. अब ऐसा लग रहा था जैसे टाइगर ने बहुत एग्जामिन किया पूरा उसका अरेंजमेंट. किसका, नरेटर का अरेंजमेंट जो उसने पूरा बना रखा था फर्नीचर से, राइट. और सडनली ही सॉ दैट देर इज अ डिस्टेंस, मतलब थोड़ी सी जगह है. ही स्पाइड अ गैप, मतलब उसने देखा कि थोड़ी सा गैप है जहां से वो अपना पॉ यानी अपना पंजा जो है डाल सकता है. इट डैंगल्ड इन माई आईज विद अ कर्व्ड क्लॉज ओपनिंग आउट टूवर्ड्स मी. अब उसको दिख रहा था कि वो जो गैप है इट इज लाइक थोड़ा लूज है और वो आराम से कर्व क्लॉज वगैरह करके, मतलब ही वॉज रेडी कि अब वो उसकी तरफ आ रहा है. आई फेल्ट वेरी एंग्री एट द साइट ऑफ इट. वाई शुड आई अलाउ द ऑफेंसिव टू बी डेवलप्ड ऑल इन हिज ओन वे. आई फेल्ट वेरी इंडिग्नेंट. अब नरेटर को भी गुस्सा आ रहा था कि भाई मैं उसको सारा चांस क्यों दे रहा हूँ, राइट. एंड ही फेल्ट वेरी एंग्री. द लॉन्ग नाइफ फ्रॉम द स्टेशन मास्टर्स टेबल वॉज लाइंग नियर बाय. क्योंकि अब तक नरेटर को भी गुस्सा आ गया कि भाई बहुत हो गया, ये बहुत देर से मेरे को परेशान करने की कोशिश कर रहा है. एंड नाउ इट इज टाइम कि अब मुझे भी उसको मेरी स्ट्रेंथ दिखानी है. आई फेल्ट वेरी इंडिग्नेंट. अब उसको भी बहुत गुस्सा आया. अब याद है ना, वो टेबल को खसका रहे थे तो टेबल के ऊपर जो लैम्प था, नाइफ था, पिंस थी, सब गिर गई थी. तो वो जो लॉन्ग नाइफ जो गिरा था ना स्टेशन मास्टर के टेबल पे से, वो वहां पर पास में ही था. आई पिक्ड इट अप एंड ड्रोव इट इन. तो नरेटर भी, बोला जाए तो नरेटर भी बड़ा स्मार्ट और ब्रेव था, है ना. अब नरेटर ने जल्दी से वो नाइफ जो है खींच लिया अपनी तरफ. ही विड्रू हिज पॉ मैडन्ड बाय पेन. अब वो जब खींच रहा था, मतलब वो जो, अब यहाँ पर साइमल्टेनियसली जब चीजें हुई, नरेटर ने वो नाइफ खींचा और यहाँ पर उसका जो पॉ था नाइफ से उसको शायद मारा भी, है ना. अभी उसको तो वो जो पॉ था उसका जो पंजा था उसने, टाइगर ने अपनी तरफ फिर से खींच लिया मैडन्ड बाय पेन. क्योंकि वो नाइफ जो था वो टाइगर के पंजे को लग चुका था, है ना. तो उसने जो अपना पॉ जो है, अपना पंजा जो अपनी तरफ खींच लिया. एंड ही वॉज मैडन्ड विथ पेन. अब उसको जो है गुस्सा आ गया वो दर्द की वजह से. ही जम्प्ट अप एंड नियरली ब्रॉट डाउन द रूम. और जो इतनी जोर से, क्योंकि उसको पेन भी हुआ, राइट, नाइफ का पेन यानी कैसा हुआ होगा, है ना. अब वो इतनी जोर से जो है उसने जम्प किया टाइगर ने कि ऐसा लग रहा था कि पूरा रूम जो है नीचे आ जाएगा.
एंड देन ट्राई टू क्रैक टू बिट्स द एंटायर स्टॉकहेड एंड ही वॉज ट्राइंग, क्या करने की कोशिश कर रहा था, पूरा स्टॉकहेड, ये जो पूरा शील्ड फेंस उसने जमा कर दिया था जो नरेटर ने, राइट, उसको जो है पूरा बिट्स में, मतलब यू नो पूरा तोड़ देवे, ऐसी कोशिश कर रहा था टाइगर. ही डिड नॉट सक्सीड, पर उसको सक्सेस नहीं मिला. ही वंस अगेन थ्रस्ट हिज पॉ इन, और फिर से टाइगर ने, जैसे पहले पॉ नहीं डाला था, है ना, पंजा डाला टेबल के अंदर, वैसे ही वापस उसने अपना पंजा जो है अंदर डाला टेबल पे टू अटैक. आई एम्प्लॉयड द नाइफ टू अ गुड पर्पस एंड कट ऑफ अ डिजिट विद अ क्लॉ ऑन इट. और फिर नरेटर ने क्या किया, नरेटर के हाथ में तो नाइफ, नरेटर ने तुरंत ही उसका जो पंजे पे जो क्लॉ था, राइट, उसका जो नाखून था उसको कट कर दिया, पोर्शन ऑफ द क्लॉ ही कट. इट वॉज अ फाइट टू फिनिश बिटवीन हिम एंड मी. अब नरेटर को लगा अब तो ये फाइट है, ये बैटल है हम दोनों के बीच, आज यहाँ तो टाइगर रहेगा या मैं रहूंगा. ही रिटर्न्ड अगेन एंड अगेन टू द चार्ज. अब टाइगर बार बार जो है उसकी तरफ चार्ज, मतलब अटैक कर रहा था. एंड आई कट आउट लेट मी कन्फेस. और यहाँ पर नरेटर बोल रहा है, मैं भी बोल रहा हूँ, मैं सच बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, आई मीन मैं सच बोल रहा हूँ, जितनी बार टाइगर मुझ पर अटैक कर रहा था उतनी बार मैं भी वो नाइफ से जो है उसका कुछ पोर्शन ऑफ द क्लॉज को कट करने की कोशिश कर रहा था, यानी वो भी टाइगर को अटैक कर रहा था. थ्री क्लॉज, और वो नाइफ से क्या किया नरेटर ने, थ्री उसके जो है थ्री क्लॉज काट दिए. बिफोर आई हैड डन विथ हिम आई हैड बिकम एज ब्लड थर्स्टी एज ही. अब यहाँ पर नरेटर बोल रहा है कि टाइगर की तरह मैं भी ब्लड थर्स्टी हो गया, जैसे टाइगर वाइल्ड एनिमल जो मेरा खून पीना चाहता था, ही वॉन्टेड टू किल मी, राइट, तो वैसे ही शायद मैं भी अब ब्लड थर्स्टी हो गया. किसका ब्लड थर्स्टी हो गया, मतलब टाइगर का ब्लड थर्स्टी हो गया कि अब मुझे तेरा खून पीना है, दैट मीन्स आई वॉन्ट टू किल यू. दोज क्लॉज माउंटेड ऑन गोल्ड आर हैंगिंग अराउंड द नेक्स ऑफ माई डॉटर्स. अब ये जो दिखा रहे हैं ना पिक्चर में, राइट, ये एक नेकलेस है. अब वो क्लॉज, राइट, जो टाइगर ने तोड़े थे, और ये जो क्लॉज हैं ये सारे जो है नाखून जो है, नेल्स जो है टाइगर के, अब नरेटर ने क्या किया था, उसका नेकलेस बनवा दिया, ठीक है, अपनी डॉटर के लिए. यू कैन कम एंड सी देम इफ यू लाइक सम टाइम. अरे बोलता है अगर देखने हैं तो आप मेरे घर पर आकर देख सकते हो कि कैसे जो है मैंने ये जो टाइगर के जो क्लॉज है, राइट, उससे मेरी डॉटर के लिए जो है एक नेकलेस बनवाया है गोल्ड में, राइट, विद दिस द इनकम.